आती जहां से। शिष्यों के पास कोई समाधान नहीं है और इसी प्रकार प्रश्न करते जा रहे हैं। क्या ये मैं की आवाज है आती कहां से, कहां से आ रही है कोई नहीं जानता। दूसरा प्रश्न, कौन है वहां वाणी है आती जहां से, कुछ तो बता प्यारे अगर तुझको पता है, मुख बोलता है या तू बोलता, मुख बोलता है या तू बोलता है, मुख बोलता है या तू बोलता है। समझा दे प्यारे, सूझबूझ करके समझा दे प्यारे। पैर डोलते हैं पैर डोलते हैं तू डोलता है, बता तेरे मुख से कौन बोलता है, बता तेरे मुख से कौन बोलता है, बता तेरे मुख से कौन बोलता है। मैं काट तराजू जो हाथ में तेरे, ये काटे तराजू जो हाथों में तेरे, ये काटे तराजू जो हाथों में तेरे। ये हो समझ कर उत्तर दे रे, सोच समझ कर उत्तर दे। तू हाथ तोतले है, तू हाथ तोतले है, तू तोतला है। मुख बोलता है या तू बोलता है, मुख बोलता है या तू बोलता है।
बोलिए भक्त वत्सल भगवान की जय। हर प्रकार से अपने